यहाँ हम बात करते हैं योग आयुर्वेद की। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक संतुलित कर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा जुखाम के बारे में। आजकल बदलते मौसम के कारण जुखाम होना बहुत सामान्य है, जो हर घर में किसी न किसी को होता ही है। इसका सही इलाज न किया जाए तो यहाँ अन्य कई बीमारियों को जन्म देता है। इसके लिए आयुर्वेद में कुछ नियमों को अपनाकर आहार विहार को ठीक संतुलित कर हम जुखाम का घरेलू उपचार करके ही ठीक हो सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आयुर्वेद के अनुसार उपवास व्रत करना चाहिए। जब शरीर खूब हल्का हो जाए, जोर से भूख लगने लग जाए, तब भोजन करना चाहिए और वह भी पौष्टिक संतुलित मात्रा में मौसमी फलों सब्जियों को अपने आहार में शामिल करना चाहिए। इसमें नया अन्न एवं देर से पचने वाले पदार्थ नहीं खाने चाहिए। दूध, घी, दही, मट्ठा एवं मीठे पदार्थ नहीं खाने चाहिए। दूध, दही, मट्ठा, घी नए जुखाम में नुकसान करते हैं। यहाँ एवं बाहरी ठंडी हवा से बचना चाहिए। इसके लिए सिर में कपड़ा बांधना चाहिए और गर्म कपड़े पहनकर बाहर निकलना चाहिए। मरीज को पेट साफ रखना चाहिए। इसके लिए उचित संतुलित आहार विहार के साथ आवश्यकता पड़ने पर कब्जनाशक पाचन संबंधी कुछ जड़ी बूटियों जैसे मुनक्का, अंजीर, सौंफ, गुलबन, फसा, उनाव, सनाय आदि ले सकते हैं। इन जड़ी बूटियों का पाउडर या क्वाथ बनाकर पी सकते हैं। जुखाम में खूब गर्म पानी पीना चाहिए। दिन रात थोड़ी थोड़ी मात्रा में गर्म पानी पीते रहना चाहिए। महर्षि बाणभट्ट के अनुसार त्वचे स्नानम शुचम क्रोधम भृशम संयम हिम जलम, अर्थात जुखाम के रोगी को स्नान, शोक, क्रोध, अतिशय शय्या सेवन और ठंडे पानी को त्याग कर देना चाहिए। आयुर्वेद के अनुसार जुखाम की पहली अवस्था में शरीर से पसीना लाने वाली दवाइयाँ देकर शरीर की गंदगी को शरीर से बाहर निकालना चाहिए। इसके लिए गुलबन, वसा एवं तुलसी सर्वोत्तम है। इन जड़ी बूटियों की चाय बनाकर उसमें अदरक, काली मिर्च आदि मिलाकर स्वादानुसार नमक या मिश्री मिलाकर पीने से जुखाम ठीक हो जाता है। या 10 स्पून का गरम क्वाथ पीने से भी जुखाम ठीक हो जाता है। या काले जीरे का पाउडर सूंघने से भी जुखाम ठीक हो जाता है। इन आयुर्वेदिक दवाओं को अपनाने से बिना किसी दवाई के जुखाम ठीक हो जाता है और किसी भी प्रकार की बुरा प्रभाव साइड इफेक्ट इससे हमारे शरीर में नहीं होता है, बल्कि इसके विपरीत यह तुलसी आदि आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से शरीर की जीवनीय शक्ति प्रतिरोधक क्षमता बहुत बढ़ जाती है, जिससे बदलते मौसम में अन्य कोई भी खांसी या कफ संबंधी अन्य मौसमी बीमारी नहीं होती या जो हो गई है वह भी ठीक हो जाती है।